तोती थी और ये अब 7 महीने की हो गई है। तो उसको अभी थोड़ा ही बोलना आता है, इतना बोलना नहीं होता। और ये इस वक्त बहुत गोलू मोलू हुई है। इसका नाम ग्रेगोरेट है और ये इसका नाम ऑडिट भी है। तो हाँ ये देखा अभी इसने चीखें मारी और ये बहुत गोलू मोलू है। ये इसने अभी बोर से ये बहुत वो है, बहुत टैलेंटेड पैरेट है। ये बोलने में भी सबसे आगे है, लेकिन अभी ये बच्चा है। मैंने बच्चा लिया है इलेक्शन के एक दिन पहले मैंने ये लिया था। ओके तो मैं आपको इसको ज़रा वो करना से अब देखेंगे कैसे वो कर। अब ये देखिए ये आ रही है अब इनके पास, ये आगे दूसरे हाथ पे इसको बहुत आ जाता है और ये पता नहीं। ये देखा ऑडिट कुछ बोलो। ऑडिट कुछ बोलो। अब ये देखा मेरी ऑडिट है ये बहुत ज़्यादा। ये हमारा अभी मोबाइल कुतरने की कोशिश बहुत ज़्यादा इसकी जारी है कि हमारे मोबाइल कुतरते। और ये इसको बहुत पसंद है कुतरना चीज़ें, तो ये बहुत कुतरती है। और ये अभी चीखें मार रही है। अगर ये देखिए मैं आपको इसकी टेल दिखाती हूँ। इसकी टेल देख लें कितनी प्यारी है। लाल देख लें, लाल इसकी टेल है। ये देखिए इसकी टेल है। इनके बच्चे बहुत हैं। बस हिलाओ नहीं सा बहुत। देखिए इसकी अब आप इसकी शक्ल देख सकते हैं। ये जो मादी होती है करीब से ये मादा है। मादा जो होती है फीमेल है। ये फीमेल इंग्लिश में इसको फीमेल कहते हैं और उर्दू में इसको मादा कहते हैं। तो जो मादा होती है उसका सर तंग होता है और जो मेल होता है उसका सर तंग नहीं होता। तो मैंने ये फीमेल ली है ताकि ये अंडे ज़्यादा दे और तो बहुत कुछ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इसको लाइक सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। और जो सब्सक्राइब के सामने एक घंटी होती है वो भी दबा देना। तो आप सब बोल रहे होंगे कि आज मैं खुद अपने यहाँ पे वरना मैं तो की तस्वीर बनाता हूँ। तो आज मेरा ख्याल आया कि मैंने खाली 3 वीडियो बनाई है, तो मैं 4थी वीडियो भी कुतरने लग गई थी मेरी। तो अगर आपको ये तोती पसंद आई तो मेरे लिए नहीं तो इसके लिए सब्सक्राइब शेयर और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट कर दीजिएगा कि अगर आपको अच्छी लगी कि नहीं। ये नहीं बस बना ली।